Hello kids, welcome back to your maths class. In your previous video, we have discussed about some shapes, right? And we have talked about brick. Do you remember? Yes. How many faces are there in a brick? 6 faces. 1, 2, 3, 4, 5 and 6. How many corners? 8 corners. And what about the edges? 12 edges, right? And what is the shape of face of a brick? A rectangle. Here also a rectangle. This is the smallest face and this is the largest face. तो हमने ये सारी चीज़ें अपनी प्रीवियस वीडियो में डिस्कस की थी, राइट? सो नाउ लेट्स स्टार्ट डिस्कसिंग अबाउट पार्ट 2. लेट्स चेक आउट द टॉपिक्स. सो टॉपिक्स फॉर टुडे, ब्रिक पैटर्न्स फॉर जागृति स्कूल. तो आज हम क्या बात करने वाले हैं? जागृति स्कूल के बारे में. ओके, एंड व्हाट अबाउट ब्रिक पैटर्न्स? ओके, एंड द सेकेंड टॉपिक इज ब्रिक floor patterns. Now here, can you see the word patterns? Do you know what is pattern? Let me tell you. Yes, you are guessing it right. Pattern is a design. So let me tell you what is a pattern. See, this is a pattern. This is a pattern, right? Now, this is not a simple pattern. ये कोई ऐसी simple design नहीं होती है. इसमें हम एक चीज़ देख रहे हैं. What? That a design is repeating. Okay? See, this is one sleeping line, then dot, then sleeping line, then again dot, sleeping line and again dot. So it is repeating, right? So the design which are repeating are known as pattern. Okay? So pattern clear hua. Now hum kis pattern ki baat karenge? Hum kisi shape ke pattern ki baat nahi karenge, kisi color ke pattern ki baat nahi karenge. Pattern kisi bhi cheez ka ho sakta hai. Hum aaj baat karenge brick patterns ki. Brick se pattern kaise banenge, right? So now let's check out the first topic, brick pattern for Jagriti school. Let's start reading. This is a story. Do you like story? We will look after it. This story is given in your book, page number 1. Okay, this is the true story of Jagriti school in Murshidabad, West Bengal. Okay, this story is of one school named Jagriti School. आपका स्कूल है ना जैसे गुरुकुलम, वैसे हम जागृति स्कूल के बारे में बात कर रहे हैं. एंड द स्कूल इज इन मुर्शिदाबाद, वेस्ट बंगाल का एक स्कूल है, राइट? नाउ व्हेन इट्स बिल्डिंग वॉज बींग मेड, किसकी बिल्डिंग? जागृति स्कूल की बिल्डिंग जब बन रही थी, देर वॉज अ प्लान टू मेक ब्रिक patterns. There was a plan to make brick patterns on the floor and walls. जब ये स्कूल की बिल्डिंग बन रही थी, बनने वाली थी, तो एक प्लान था कि ब्रिक पैटर्न से फ्लोर एंड वॉल्स में डिज़ाइंस बनाएंगे. जब अपन घर बनवाते हैं तो बनवाते हैं ना डिफरेंट डिज़ाइंस लाइक दैट. ओके, नाउ जमाल, कालू एंड पियार. I repeat, Jamal, Kalu and PR. These were the person. Let's check out, were the masons. Now do you know what is mason? Mason for the brick work. So Jamal, Kalu and PR were the masons for brick work. Masons कौन होते हैं? Let me tell you, masons are the person who design brick wall or make wall of brick or floor pattern. जो भी ईंटों
का काम करते हैं ना, आपका घर बना होगा तो आपके घर की वॉल्स जिसने भी बनाई है उस पर्सन को हम बोलते हैं मेसन. ओके, सो क्लियर. सो जमाल कालू एंड पीआर विद अ मेसन फॉर बिल्डिंग जागृति स्कूल. ओके, नाउ दे वॉन्टेड टू गेट न्यू आइडियाज. हम जब भी कुछ काम करते हैं तो हमें आइडियाज़ की ज़रूरत होती है ना. लाइक दैट जमाल कालू एंड पीआर को सम न्यू आइडियाज़ चाहिए थे फॉर द स्कूल. ओके, स्कूल बिल्डिंग. सो दे टुक देयर अदर फ्रेंड्स टू सी द ओल्ड टॉम ऑफ मुर्शिद अली खान. ओके, तो अब उनको आइडियाज़ चाहिए था तो वो क्या किए, दे टुक देयर अदर फ्रेंड्स, अपने अदर फ्रेंड्स के साथ वो गए कहाँ पे, एक ओल्ड टॉम, पुराना मकबरा बोल सकते हैं अपन इसको. ओके, जैसे फोर्ट्स वगैरह होते हैं ना, किले वगैरह उस टाइप का. एंड इट वॉज ऑफ मुर्शिद अली खान. कैन यू सी द पिक्चर हियर, दिस इज दैट ओल्ड टॉम. ओके, सो दे वेंट देयर. नाउ लेट्स रीड फर्दर. दिस बिल्डिंग, नाउ विच बिल्डिंग, this building we are talking about now, old tomb. Okay, this building has a big floor with about 2000 beautiful brick patterns. So the old tomb of Murshid Kali Khan has a big floor, ek bahut hi bada floor hai jahan pe kitne 1000 beautiful brick patterns hai, 2000. Can you imagine 2000 brick patterns? Not one, not two, not three. It is in 1000. Okay. So, ab socho, kitne sare ideas mile honge masons ko. These were made by masons long back, about 300 years ago. Ye jo old tomb ki design hai na, floor design and wall design. ये मेसन्स ने बनाया था कितने साल पहले, 300 साल पहले, 300 ईयर्स अगो. ओके, सो दिस वॉज द स्टोरी ऑफ जागृति स्कूल. क्या पता चला हमें, जागृति स्कूल जब बनने वाला था तो जो मेसन्स थे स्कूल बनाने के लिए, उनको कुछ आइडियाज़ चाहिए थे फ्लोर एंड ब्रिक पैटर्न बनाने के लिए. सो दे वेंट टू वन ओल्ड टॉम एंड गॉट सम न्यू आइडियाज़. और उनको आइडियाज़ किससे मिले, दैट 2000 ब्यूटिफुल ब्रिक patterns मेड ऑन अ बिग फ्लोर. ओके, सो उन्होंने 2000 बिग फ्लोर की ब्यूटिफुल ब्रिक patterns देखी हैं. ओके, नाउ लेट्स चेक आउट द पिक्चर जो उन्हें पसंद आई थी. ओके, लेट्स चेक आउट, सी दीज आर सम पिक्चर ऑफ that old tomb. Look how the bricks are arranged in these five floor patterns. How many floor patterns are given here? 1, 2, 3, 4, and 5. And these patterns are of old tomb. Okay, this is also given in your book. Now let's see the first pattern. Pattern ki baat ho rahi hai, matlab design रिपीट हो रही होगी. ओके, मैं आपको यहाँ पे बना के दिखाती हूँ यहाँ पे कैसे पैटर्न बन रहे हैं. फर्स्ट ब्रिक जो ऐसे रखी हुई है, ठीक है, वन लाइन मीन्स वन ब्रिक. ओके, मैं लाइन ड्रॉ करके बताऊँगी. देन ब्रिक इज कैप्ट लाइक दिस, फोर ब्रिक ऐसे, देन फोर ब्रिक स्लैंट, देन अगेन फोर ब्रिक लाइक दिस, अगेन फोर ब्रिक लाइक दिस. You can check these picture in your book. Okay, see, this is one floor pattern, this is the first floor pattern. Okay, now let's check out the second one. Second one mein floor pattern aise aise diya hua hai. See, first bricks yahan pe kuch curves mein rakhi hui hai aur yahan pe sari bricks aise bhari hui hai. Okay, and in center it is like this. Got it? Now let's see the third one. Third one is very complicated. ये कुछ भरी भरी सी लग रही है थोड़ी सी.
difficult hai, right? Check out in your book how bricks are placed. यहाँ पे भी ऐसे कर्व बने हुए हैं like this. Okay? See the fourth one. Fourth one में cross pattern में bricks है, right? And the fifth one से कुछ curves से आ रहे हैं, okay? Like this bricks are placed. Okay? So look all these five flow pattern in your book and let's check the follow-up question according to the picture. Now, first question that is given is, which flow pattern do you like the most? Among these five flow pattern, आपको कौन सा flow pattern सबसे अच्छा लगा? मुझे तो सारे अच्छे लग रहे हैं, but सबसे अच्छा मुझे flow pattern लगा second वाला. So what I will write? I will write here the flow, which flow pattern do you like the most? So I will write, I like the second one. Okay? So आपको जो अच्छा लगा होगा आप वो लिखेंगे. Got it? Now let's read the second one. Have you seen such patterns anywhere? आपने ऐसे patterns कहीं देखे? Yes, think कहाँ देखे? Let me tell you, मैंने कहाँ देखे? I have seen such pattern in my village. ऐसे patterns village में भी बनते हैं flows में. Okay, so I will write here, have you seen such pattern anywhere? तो मैंने देखा है. Yes, I have seen. And where? I have seen such pattern in my village. तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे? I have seen such patterns in my village. Okay? Got it? So, this is given in your book. You have to do it by yourself. Check out the five flow patterns and write down which flow pattern you like the most. Now, let's check out the next slide. The masons came back excited. Old town से masons बहुत खुश होके आए थे. क्यों? क्योंकि उन्होंने इतनी सारी brick patterns का आइडिया मिला उनको. ओके, जमाल सेड, आह, इन दोज लवली डेज दे हैड मेड सो मैनी इंटरेस्टिंग ब्रिक पैटर्न्स. उस जमाने में बहुत पुराना टाइम था, 300 ईयर्स अगो, रिमेंबर, दे हैव मेड सो मैनी इंटरेस्टिंग पैटर्न्स, वी हैड फॉरगेटन दीज. हम तो ये सारी चीज़ें भूल गए थे. वी हैव फॉरगेटन दीज. Let us make some nice design on the floor of this school. कौन सा school? Yes, Jagriti school. So they decided to make some nice pattern on floor of Jagriti school. Each mason made a different brick pattern. Okay, there were three masons, right? Jamal. Yes. Now उन तीनों ने क्या किया? Different brick pattern बनाए school में. Okay, the school is proud to have such a beautiful building. Children play and sing on it and also make new patterns by themselves. So children जो वहाँ पे हैं उस floor pattern में क्या करते हैं? They enjoy. आप भी enjoy करते हैं ना अपने school के ground में, like that. Okay, and they also make some new patterns. ये brick को वो इस ब्रिक से न्यू पैटर्न्स भी बनाते हैं. ओके, नाउ लेट्स चेक आउट द नेक्स्ट वन. नाउ दीज आर सम प्रैक्टिस क्वेश्चन. सी हाउ मेनी इमेजेस आर गिवन हियर. दीज आर ब्रिक फ्लोर पैटर्न्स. ओके, सो लेट्स काउंट हाउ मेनी पिक्चर्स आर गिवन. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. So 11 brick flow patterns are given here. Let's see the question number 1. Which pattern is made in a circle? Circle shape, remember? Circle shape.
इज इन अ राउंड शेप। तो आपको क्या करना है, अब ये सारे पैटर्न्स देखना है और फाइंड आउट करना है कि कौन सा पैटर्न है जो सर्कल शेप में दिख रहा है। ओके, कौन सा पैटर्न है जो कुछ इस वे में बनाया गया है। लेट्स चेक आउट फर्स्ट पैटर्न, सर्कल जैसा दिख रहा है क्या? सी, सर्कल जैसा तो कुछ भी नहीं है, उसमें ऐसे से ब्रिक्स रखे हुए हैं एंड इट इज़ लाइक दिस, सो ये नहीं हो सकता। सेकेंड वन में भी कुछ सर्कुलर नहीं दिख रहा है, इट इज़ लाइक दिस, सम फ्लावर्स आर मेड हियर, राइट। थर्ड वन इज क्लियर विजिबल, इट इज़ zigzag, ओके। फोर्थ, स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन है, सो नो सर्कल। फिफ्थ में सर्कल यहाँ पे है, राइट, बट ब्रिक्स आगे कुछ फ्लावर शेप का, सन टाइप की सन रेज निकलती है ना, उस तरीके से है, सी। सो हम इसको सर्कल शेप नहीं बोलेंगे क्योंकि कंप्लीट सर्कल शेप में नहीं है, ओनली इंटरनल पार्ट है जो सर्कल शेप में है। हम पूरे फ्लो पैटर्न को चेक करेंगे जिसमें पूरा कंप्लीट फ्लो पैटर्न जो है किस शेप में देखे हमें, सर्कल शेप में। सो डोंट गेट कंफ्यूज, दिस इज नॉट अ सर्कल शेप, दिस इज अ सर्कल शेप, नो। सिमिलर है स्टैंडिंग लाइन, स्लीपिंग लाइन, यहाँ पे भी नहीं है कुछ सर्कल जैसा, सारे रेक्टेंगल ही फेसेस दिख रहे हैं, हियर नो। पिक्चर जे, लेट्स चेक आउट यहाँ पे ब्रिक्स कैसे प्लेस है, वन ब्रिक हियर एंड लाइक दिस, देन द अनदर वन इज प्लेस्ड लाइक दिस, ओके। फिर ये थर्ड वाली लाइन, देन फोर्थ, फिफ्थ, सो इज दिस अ सर्कल शेप? यस, सो दिस पैटर्न इज इन अ सर्कल शेप, ओके। एंड आगे वाला चेक कर लेंगे, नो, सो विच पैटर्न इज इन सर्कल शेप, पैटर्न जे। सो व्हाट यू विल राइट हियर, पैटर्न जे इज मेड इन अ सर्कल, ओके, गॉट इट। सो अंडरस्टूड, हमने शेप्स की बात की थी ना, अब पता चला हमने शेप्स की बात क्यों की थी फर्स्ट वीडियो में, क्योंकि हम पैटर्न्स को भी चेक करेंगे कि वो किस शेप्स में है, राइट। सो पैटर्न जे इज इन अ सर्कल शेप। नाउ लेट्स चेक आउट द सेकेंड क्वेश्चन, रीड आउट दीज क्वेश्चंस आर गिवन इन योर बुक, ओके। सो पैटर्न जे, now second question is, in which pattern can you show mirror halves, draw a line, mirror half, do you know what is mirror half, half means, very good, aadha, aur mirror half matlab padha hai na, jab hum mirror mein kisi bhi image ki half image ko प्लेस करते हैं मिरर के सामने, तो जो मिरर में इमेज आती है वो उसको कंप्लीट करती है, राइट। लेट मी शो यू, दिस इज कंप्लीट इमेज ऑफ हार्ट, ये एक हार्ट है, कंप्लीट है, राइट। नाउ अगर मैं इसका हाफ करूं, हाफ, दिस वन इज हाफ, एंड इफ आई प्लेस दिस हाफ in front of the mirror, okay? तो क्या हुआ, complete हो रही है ना picture, mirror में जो आपको image दिख रही है अब वो कैसी है, similar like this but another half, right? इसी का जो दूसरा half जो हमने fold कर दिया है वैसे ही है ना, this is known as मिरर हाफ, ओके। तो जो मिरर में इमेज आ रही है वो है मिरर हाफ, सी। कैसी इमेज आई थी मिरर में,
like this, is it? So mirror half means two similar half. Similar, same hai dono, but opposite, okay? For example, if I will place my hand in front of mirror like this, अगर मैं अपना हैंड मिरर के इन फ्रंट ऐसे प्लेस करूं, तो मिरर में कैसी इमेज आएगी? थंब इस साइड है, तो क्या हम मिरर में भी थंब इस साइड आएगा? नो, इट विल बी ऑपोजिट, ओके? एंड देन इट विल बी सिमिलर हाफ, ओवरलैप हो जाएंगे, राइट? सो हमें क्या करना है इन पिक्चर्स में? हमें फाइंड आउट करना है कि कौन से पिक्चर हैं जिस पे हम अगर मिरर रख दें हाफ प्लेस पे, तो मिरर में जो इसकी इमेज आएगी वो बिल्कुल ऑपोजिट साइड जैसी सेम होगी. गॉट इट? सो लेट्स चेक आउट द फर्स्ट पिक्चर. फर्स्ट पिक्चर में इफ आई डिवाइड इट इन हाफ लाइक दिस, मिरर हाफ में हम हाफ करेंगे. अगर वेट, okay, so I divided this picture in half. Now, if I will place mirror here, अगर मैं इधर पे mirror place करूँ और check करूँ mirror में क्या image आ रही है, and mirror में जो image आई है वो अगर ऐसी same है, तो हम क्या बोल सकते हैं कि ये picture जो है mirror half है? Okay, क्यों बोल सकते हैं? Because half of this picture is getting complete when we are placing mirror in center. Okay, mirror half हो रहा है, right? So let's check out. See, ये इस side जा रहा है, okay? And ये इस side. तो mirror half में कैसा आएगा? Opposite. ये ऊपर जा रहा है और ये नीचे. यहाँ पे एक brick है, तो यहाँ पे भी एक brick है. यहाँ पे एक brick का half part, तो यहाँ पे ये complete हो रहा है, okay? Got it? यहाँ पे हाफ पार्ट, तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो रहा है. सो दिस पिक्चर इज गेटिंग कंप्लीट. ये आप कैसे चेक करोगे? यहाँ पे मिरर प्लेस करोगे और चेक करोगे कि ये वाली पिक्चर मिरर में कंप्लीट हो रही है कि नहीं, ओके? सो दिस इज मिरर हाफ. अब ड्रॉ अ लाइन, हमको ड्रॉ करके बताना है कि हम कौन सी प्लेस में मिरर रखेंगे तो पिक्चर कंप्लीट होगी. सो इन दिस In this picture, when I will place mirror here, then I will get mirror half. Okay, half. और अगर हम ऐसे mirror रखेंगे, see, तो भी mirror half मिल रहा है. It is going like this, और यहाँ पे like this. Okay, so check करते हैं next picture में भी. See, यहाँ पे flower है, तो यहाँ पे भी फ्लावर है. यहाँ पे फ्लावर है, तो यहाँ पे भी फ्लावर है, राइट? लेट्स चेक आउट कि अगर हम इसको ऐसे डिवाइड करेंगे तो क्या मिरर हाफ हो रहा है? हाफ हाफ, सिमिलर हाफ मिल रहा है अपन को, सेम सेम हाफ. यस, वी आर गेटिंग सेम सेम हाफ. वन फ्लावर इज हियर, सो अनदर वन इज ऑन अपोजिट साइड. हियर हाफ ब्रिक, हियर ब्रिक इज गेटिंग कंप्लीट, राइट? So this is also mirror half, okay? And ऐसी lines बनानी है. Third pattern में देखिए, if I draw a line here, let's check out हमें mirror half मिल रहा है कि नहीं, okay? Zigzag pattern हमारा एक ऐसे गया और एक ऐसे गया, okay? अगेन यहाँ पे हमारा पैटर्न ऐसे जा रहा है, तो यहाँ पे ऐसे जा रहा है. डू यू थिंक दीज बोथ आर सिमिलर हाफ? नहीं ना. सी हियर लॉन्गेस्ट ब्रिक इज कैप्ट एंड हियर शॉर्ट, सो दिस इज नॉट अ मिरर हाफ. इसमें चेक करते हैं. इफ आई डिवाइड इट इनटू हाफ, सी हियर ब्रिक इज प्लेस लाइक दिस. सो ऑपोजिट साइड जब मिरर में देखेंगे तो मिरर में कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा, राइट? बट यहाँ पे बना कैसा है? हाउ द ब्रिक इज प्लेस्ड,
It is placed like this. So it is not a mirror half. Okay. तो हम ये लाइन ड्रॉ नहीं कर सकते यहाँ पे क्योंकि ये मिरर हाफ नहीं है. यहाँ पे भी ड्रॉ नहीं कर सकते. चेक दिस आउट. इसमें कर सकते हैं क्या? सी हाफ इट इज़ गेटिंग कम्प्लीट. पर अगर हम अंदर का देखें, अंदर की ब्रिक्स देखें, सो अंदर की जो ब्रिक्स हैं दे आर नॉट गेटिंग इन टू टू सिमिलर हाफ. सो वी कैन नॉट कॉल इट मिरर हाफ. ओके. इन दिस पिक्चर लेट्स चेक आउट. इफ आई ड्रॉ लाइन लाइक दिस वॉट आई गेट अ बिगर ब्रिक and on opposite side a smaller part. तो क्या ये same half हो रहे हैं? No, so this is not a mirror half. Okay, so now you understood क्या करना है इस question में. आपको check करना है कि कौन से picture का half part जब हम mirror में देखेंगे और जो mirror में image आएगी वो exactly same होगी इस वाली picture से और it will be similar half. Okay, so you have to do this question, draw a line. Got it? So now the third question is, now you draw some new floor patterns. This is your task. Okay, अब आपको क्या करना है? Some new floor patterns draw करना है. So you know how to draw rectangular face of a brick, right? So let's check out how to make some new pattern. Do you remember the shortest face and the longest face? The main short or long face dono ka use karungi yahan pe. Okay, brick ka. I will place like this. Okay, this is longest face and shortest face, smallest face. Okay, आप भी ऐसे कुछ patterns बना सकते हैं brick का use करके. Okay, see this is my brick pattern. You can draw some more patterns. Let me tell you, आप कैसे कर सकते हो? You can take some craft paper and cut them in rectangular shape. हमने faces की बात की थी bricks के, right? तो आप different face को cut कर सकते हो and then paste in your homework notebook and make some new floor pattern. So this is all for today. आज हमने क्या पढ़ा? जागृति स्कूल के different floor patterns देखे हमने that were built by three masons. Okay, and they got idea from old Tom. ठीक है. And then we have checked that which pattern can look in a circle shape and how can we divide pattern into two similar half, that is mirror half. Okay, and last is you have to draw some new floor pattern. So in next video we will learn something more about bricks and floor pattern or wall pattern. So stay tuned for more videos and do not forget to like, subscribe and share our channel. Bye bye.